हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं कोडी फ्रेश डीएक्स सिरप के बारे में, जो स्मार्ट लेबोरेटरीज कंपनी द्वारा बनाई गई है। इस सिरप का यूज़ सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, गले में खरांशें, खांसते टाइम सीने से गड़गड़ की आवाज़ आती है या खांसते टाइम आंखों से पानी आता है, बहुत ज़्यादा नज़ला हो गया है, तब इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी सिरप है ये, मुनासिब रेटों में मिल जाती है किसी भी मेडिकल स्टोर पर। तो अगर वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।